हेलो भाइयों, मैं विश कोकर और आपका स्वागत है इन वीडियो के साथ। तो भाइयों, जो हम बात करें ट्रैक्टर पर मनोरंजन की, तो सबके मन में एक ही चीज़ आती है, म्यूजिक सिस्टम। और म्यूजिक सिस्टम तो सब अपने हिसाब से लगवाते हैं, कोई छोटा या बड़ा। बट आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ सबसे अच्छी कीमत में आने वाला, और इसे कोई भी लगवा सकता है ट्रैक्टर पर। इसमें देखो ये वाला, ये मडगार्ड है, फिट हो जाते हैं ईजिली। देखो ये वाले स्पीकर्स, ये वाले। और हम आज पूरा बताएंगे, इसकी आवाज़ सुनाएंगे, वीडियो के लास्ट में पूरा सिस्टम बताएंगे। और इनको कोई भी अपने ट्रैक्टर पे लगवा सकता है बिना यू पाइप लगवाए, क्योंकि हम जो लगवाएंगे पेटी वाला, तो उस पर ट्रैक्टर पे उससे पहले चाहेगा यू पाइप, जो कि बहुत से भाइयों को पता ना हो। यहाँ पे यू पाइप लगता है और उस पर पेटी लगती है, तो वो फर्स्ट चाहिएगा। बट जो लगवाएं नॉर्मल, तो ये लगवा सकते हैं। जिसको यू पाइप नहीं लगवाना ट्रैक्टर पर, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है उनके लिए। ये वाले देखो, ये वाले 2 स्पीकर और एक इनका एम्पलीफायर। ये तो एक बार दिखाते हैं। ये आते हैं सोमा धीमन। देखो सोनी याद आ रहे हैं, देखो ये वाला। और चलते हैं एक बार उधर। ये 2 स्पीकर लगे हैं इस ट्रैक्टर पे, और वायरिंग इनकी ये है ही। ये स्वराज 724 पर लगे हैं और ये बैटरी से चलते हैं। इनको स्टार्ट करने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि इतना खास लोड नहीं पड़ता ट्रैक्टर की बैटरी पर। क्योंकि जो बड़े म्यूजिक सिस्टम होते हैं, तो उनके लिए ट्रैक्टर को स्टार्ट करना पड़ता है, और अल्टरनेटर चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि जब म्यूजिक सिस्टम हाई हो जाता है तो अल्टरनेटर चाहिएंगे। बट इनमें ट्यूटर भी अंदर फिट आता है। देखो ये दिखाऊँगा एक बार, ट्यूटर यहाँ पर भी ट्यूटर है, स्पीकर से अलग। देखो ये वाला, ये देख सकते हैं। और स्पीकर तो अंदर हैं ये, और आवाज़ इनकी बिल्कुल गजब है, देख सकते हैं। आवाज़ सुनाएंगे आपको। यहाँ पे ट्यूटर मिलता है, और ये बेस वाले सिस्टम मिलते हैं, यहाँ से हवा पा। तो भाइयों, और वैसे तो इनमें एक ऑप्शन वो भी आता है कि गोल वाले भी लगवा सकते हैं। बट गोल वाले टाइम के साथ इतने किफ़ायती नहीं रहते, वो हिलने लगते हैं। और जो आगे के ऐसे मडगार्ड रहते हैं उन पर लगते हैं। बट ये वाले ना तो हिलते, आप इनकी मजबूती देख ही सकते हैं। देखो बिल्कुल नहीं हिल सकते, क्योंकि ये मडगार्ड बिल्कुल पत्ती से सेट हो रखे हैं। पैंच लग रहे हैं इनमें, देखो यहाँ पे। और इनका हिलने का मतलब ही नहीं, क्योंकि ये स्क्वायर है, मडगार्ड पे अच्छी तरह टिक रहे हैं बिल्कुल। देखो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये। और इनकी आवाज़ सुनाने वाले हैं हम आपको। तो इस सबसे पहले यहाँ पे देखो आप, ये मिलता है ये। और फ्लिकरिंग ये मोबाइल में ही हो रही है, कैमरे में वैसे नहीं हो रही नॉर्मल। इसमें यहाँ पे फीचर क्या क्या मिलते हैं, BT MP3, USB, OX वॉल्यूम वाला। देखो माइनस अप, ये तो गाने वाले हैं, म्यूजिक सिस्टम वाला ये। और यहाँ पे स्कैन करने वाला ये, जब FM में करते हैं हम यूज। यहाँ पे बेस का सिस्टम, ये लॉक लगता है। यहाँ पे ट्रेबल सेट करने का, ये वॉल्यूम मेन तो इसका काम है इस वाले बटन, क्योंकि इससे हम वॉल्यूम सेट कर सकते हैं अप या डाउन। ऐसे कुछ स्पीकर मिलते ही हैं स्क्वायर टाइप में। देखो ये देख लिए। तो भाइयों, अब आपको इनकी सुनाते हैं आवाज़। और ये लकड़ी का बना हुआ है, देखो बिल्कुल। और ये सेट आप कमेंट में ज़रूर बताना कि कितने में बन के सेट हो जाता है। और जो आपने नहीं बताया, तो जो आपको पता ना होगा, तो मैं अगली वीडियो में बता दूंगा कि कितने रुपए में बन के तैयार हो जाता है। वैसे मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, मैं कमेंट में ज़रूर बताना कि कितने आपके हिसाब से कितने पैसों में बन के तैयार हो जाएगा ये आपका क्वेश्चन है। तो भाइयों स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए आवाज़ सुनाते हैं सबसे पहले। और आवाज़ से इतनी ज़्यादा कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं है मेरी भी कि बिल्कुल क्लियर ही आवाज़ आएगी, क्योंकि ये नॉर्मल स्पीकर्स हैं ये वाले 2। तो भाइयों करते हैं। मैंने पहले ही नॉन कॉपीराइट साउंड लगा लिया, क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है फिर। तो ये बार करते हैं सिद्धू मूसे वाला मैसअप, नॉन कॉपीराइट साउंड है। ये अल्ट्रा वाइड में करना भूल गया था मैं कैमरे को, अब अल्ट्रा वाइड में सुनाएंगे। अब पूरा दिखेगा ये। तो करते हैं स्टार्ट। थोड़ी सी ट्रेबल की कमी है, बट बेस तो बिल्कुल अच्छी आ रही है, आपको सुन भी रही हो। जो ज़्यादा आप बेस सुनने के लिए आप ईयरफोन या हेडफोन अपने लगा सकते हैं, क्योंकि उसमें आवाज़ का बिल्कुल अच्छे से पता लगेगा। ऐसे नॉर्मल मोबाइल के स्पीकर से पता नहीं लगेगी इसकी क्लियर आवाज़। वैसे तो हेडफोन या ईयरफोन से ही पता लगेगा। तो सुनाते हैं फिर से एक बार, स्टार्ट करते हैं। और आवाज़ करते हैं। अभी तो थोड़ी आवाज़ है इसकी, नॉर्मली कर रखी है, ज़्यादा आवाज़ नहीं करी अभी। पूरी आवाज़ करते हैं एक बार।
फुल आवाज़ होगी है इसकी, तो ये फुल आवाज़ है जितनी ये लग रही है, क्योंकि इसका देख सकते हैं आप, देख सकते हैं आप। तो आपने सुनी साउंड इसकी, और ये जो इधर से सुन रहे हैं तो इतनी खास आएगी नहीं, क्योंकि बट जो मेन ट्रैक्टर पर बैठता है तो उसके तो कान ही फूट जाएंगे बिल्कुल, क्योंकि ये बिल्कुल इधर की तरफ कोई मुंह हैं दोनों के स्पीकर्स के, तो ड्राइवर को तो आवाज़ का बिल्कुल पता लगेगा। और देखो एक बार और करते हैं स्टार्ट, अब की बात दूसरे लगाते हैं, कोई थोड़े से आगे कर देता हूँ इसको स्किप। और भाइयों नॉन कॉपीराइट साउंड है, आप ये मत सोचना कॉपीराइट आ जाएगी, नॉन कॉपीराइट साउंड है, बिल्कुल प्योर नॉन कॉपीराइट। तो आपने सुनी आवाज़, ऐसी कुछ आवाज़ थी। जो इसको फुल से थोड़ी सी कम करते हैं तब बिल्कुल अच्छी क्लियर आवाज़ आती है। आपको आखिरी में क्लियर आवाज़ आई भी होगी लास्ट में, कि थोड़ी सी आवाज़ आई से बिल्कुल थोड़ी सी कम कर दी थी मैं, तो आपको लास्ट में बिल्कुल क्लियर आवाज़ आई होगी। तो भाइयों, और ये सेट ज़्यादा पैसे नहीं लगते, कम रुपयों में ही हो जाते हैं, ये बिल्कुल चीपेस्ट तैयार हो जाते हैं बन के, तो बिल्कुल अच्छी कीमत में, लगभग ये 4 या 5 हज़ार में बन के सेट आपका तैयार हो जाएगा। और जिस मेरे भाई को जानकारी हो इनके बारे में वो कमेंट कर देना कि कितने बन के तैयार होता है। मेरे हिसाब से तो ये वैल्यू फॉर मनी 4 या 5 हज़ार में लगभग इतना ही होगा, और करेक्ट प्राइस आप बता देना। सो फ्रेंड्स, आपने देखा है, और आवाज़ आपको कैसी लगी कमेंट में बता सकते हैं। तो भाइयों, आज की वीडियो में था इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू सो मच।